हाय फ्रेंड्स। आज हम एक सोनी सिस्टम का सोनी हाई फाई जिसका मॉडल नंबर है MHC-RV22, इसके बारे में तीन तो खास चीज़ बोलने वाला है। सिर्फ इसके बारे में नहीं, जैसे ये सोनी का जो हाई फाई होता है, जो बहुत सारा सिस्टम में ये होता है। आज का दिन में बहुत सारे लोगों के पास ये सोनी का हाई फाई सिस्टम है, लेकिन कुछ कारण के लिए कुछ छोटा मोटा प्रॉब्लम है या चलता नहीं है, कभी कभी प्रॉब्लम हो जाता है। इस कारण से बहुत लोग अभी इसको चलाता नहीं है। लेकिन इसके बारे में जिन लोगों को पता है, तो मैं बोलूँगा आज का दिन में कोई छोटा मोटा जो होम थिएटर होता है, कोई कैजुअल वाला, उससे बहुत खास चीज़ है ये सोनी हाई फाई। तो चलिए इसमें क्या-क्या 3 तो मैं ख़ास चीज़ बोलने वाला हूँ, वो आप लोगों को मैं बताता हूँ। पहले तो ये है, इसका जो बहुत सारा लोगों को ये प्रॉब्लम आता है कि इसका नो साउंड प्रॉब्लम आता है। सेकंड जो प्रॉब्लम है, ये कभी-कभी स्टैंड बाय मोड में चला जाता है। और इसका थर्ड जो बहुत ख़ास चीज़ बोलने वाला हूँ, वो अगर कोई इसको रिपेयर करे, जो उम जो इलेक्ट्रीशियन जो मैकेनिक होता है उसका बात अलग है। जो इलेक्ट्रिक का काम या इलेक्ट्रॉनिक्स का काम जानता है उसके बात अलग है, जो इसको रिपेयर करता है हर टाइम। लेकिन जो बंदा या जो भाई नया है, तो उसके लिए मैं बोलना चाहूँगा कि ये ख़ास क्या चीज़ है। ख़ास 3 नंबर पॉइंट यही है कि इसको कैसे खोलना है। लेकिन इसको खोलने में जो झमेला है, वो आप लोगों को मैं बताता हूँ। तो फर्स्ट हम लोग जो इसका बात करेंगे, तो इसका नो साउंड वाला प्रॉब्लम। चलिए देखते हैं कि बहुत सारा 80% में ऐसा होता है कि नो साउंड प्रॉब्लम, तो उसको सॉल्व कैसे करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस मशीन में जो प्रॉब्लम आ रहा था, नो साउंड या बहुत लो वाला साउंड, सुनने की लायक नहीं है ऐसा में चला गया था ये, इसमें साउंड नहीं आ रहा था। तो इसका जो प्रॉब्लम हुआ था, उस प्रॉब्लम में डायरेक्ट चले जाते, क्योंकि 80% सिस्टम में ऐसा प्रॉब्लम आने वाला है। तो हम लोग इसमें डायरेक्ट चले जाता है कि किधर क्या प्रॉब्लम हुआ था। इसको मैं थोड़ा फिटिंग कर चुका हूँ, तो इसलिए ऊपर से थोड़ा दिखा देता हूँ। एक मिनट, मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये जो आप लोग देख रहे हैं कि जो 2 रजिस्टर लगा हुआ है, इस मशीन में दोनों 1 ohms का रजिस्टर था। तो उधर वाला, ये वाला इसका ठीक था और ये वाला इसका ख़राब था। मैंने इसको ये ऊपर से ही लगा दिया है, बहुत इसको खोला नहीं है, इसको ऊपर से लगा दिया है। तो लगाने के बाद मैं देख रहा हूँ इसका साउंड एकदम ठीक-ठाक आ रहा है। तो कोई-कोई मशीन में हो सकता है कि 100 ओम्स का रजिस्टर हो सकता है, या एक तो 100 का, या एक तो 1 ओम्स का रजिस्टर हो सकता है, लेकिन इसमें 1 ओम्स का 2 ठो है। तो इसका एक ख़राब था, जो मैं दिखा रहा हूँ। ये ज़्यादा ग्रीन वाला दिख रहा है क्योंकि वो नया है। वो वाला था, उसको लगा दिया तो बिल्कुल साउंड अच्छे से आ रहा है। जो हर टाइम काम करता है, जो मैकेनिकल लोग हैं, वो उसको तो पता ही है, लेकिन जो नया बंदा है, उसके लिए एक बार देख लीजिए कि इसके अंदर में क्या-क्या सामान रहता है। और और जो सेकंड बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है, वो ये मशीन कभी-कभी स्टैंड बाय में चला जाता है। तो जो लोग मैकेनिक नहीं है या कुछ भी नहीं है, तो जो जिन जिन भाइयों के पास ये मशीन है, वो सोचते हैं कि इसका क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम हो गया, ये प्रॉब्लम बार-बार क्यों आ रहा है कि स्टैंड बाय मोड में चला जा रहा है। तो उन लोगों के लिए मैं एक बात कहूँगा कि देखिए बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन जो फर्स्ट प्रॉब्लम है, वो है ये सब मशीन में ये जो कैसेट प्लेयर होता है, या ऊपर का ये डीवीडी सीडी प्लेयर होता है, ये अगर आप लोगों को नहीं लगते हैं कि आज के दिन में इसका कोई काम नहीं है, तो उनका जो ये सब कनेक्टर होता है, या ऊपर का ये कनेक्टर होता है, हो सके तो ये कैसेट वाला को खोल दीजिए। क्योंकि इसके कारण से, क्योंकि इसका जो ये सब कनेक्टर होता है ना, ये कभी-कभी थोड़ा-सा ख़राब हो जाता है, ये या डस्ट पड़ जाता है, इसके कारण से ये कभी-कभी स्टैंड बाय मोड में चला जाता है।
तो हो सके तो उसको खोल दीजिए। जिसको काम करना है कि आज का दिन में ये सिर्फ एक एम्पलीफायर है, जिसको बाहर से जो, क्योंकि इसमें तो ब्लूटूथ नहीं है, बाहर से ही ऑक्स ऑक्स देके या कुछ करके इसको लाइन देना पड़ता है। तो इसको एम्पलीफायर के हिसाब से यूज़ कीजिए कि लेकिन क्योंकि इसका बॉक्स का जो आवाज़ है और ये मशीन का जो काम है बहुत अच्छा होता है। और थर्ड वाला पॉइंट जो आप लोगों को मैं बोलना चाहूँगा कि इसको खोलना कैसे है। खोलने के लिए ये जो एक पार्ट है, एक इधर का और उधर का भी एक तो है जैसे, तो ये पहले ये दोनों पार्ट को खोल लेना पड़ता है। सेकंड क्या है, इसके ऊपर जो ये वाला रहता है इसको भी खोलना पड़ता है। लेकिन इसके लिए कभी कभी कोई मशीन में देखा जाए तो ये डिस्क को जो निकालने वाला जगह है वो कभी कभी सुई से या सिस्टम से निकलता नहीं है। तो इसके लिए इसको खोल के इसको अंदर से इसका जो पुल है थोड़ा थोड़ा घुमा के उसको बाहर लेके आना पड़ता है। देखिए ऐसा जो पुल है इसको हाथ से घुमा के इसको बाहर लेके आना पड़ता है। उसके बाद क्या है, उसके ऊपर ये लगा होता है तो उसको खोलना पड़ता है। फिर क्या है, फिर पीछे वाला में अब देखिए कि जिसको नहीं पता कि कभी कभी ये स्क्रू भी खोल सकते हैं, लेकिन ये है फैन का, ये दो स्क्रू है, देखिए ये दो तो स्क्रू है, इसको भी खोलना नहीं पड़ता है। लेकिन ये क्या है, देखिए इसमें ये सफ़ेद वाला कवर इसको गार्ड करता है, ये हीट सिंक को गार्ड करता है। अगर कोई इसको सीधा सीधी बाहर टान देगा तो फट जाएगा, तो उसको थोड़ा थोड़ा देख के करना है। और बहुत सारा कनेक्टर होता है जो पहले इसको खोलना पड़ता है, क्योंकि इसमें इधर में इतना सारा कनेक्टर है कि क्या बोलूँ, बहुत दिक्कत हो जाता है। चलिए दोस्त, इस सब मशीन में जो तीन तो खास चीज़ है वो आप लोगों को मैं बोल दिया हूँ। ठीक है, अगर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन जान के अच्छा लगा तो हो सके तो लाइक कमेंट कर दीजिएगा। थैंक यू।